10,000 रुपये सस्ता है अमेजोन से। प्लस इसके ऊपर हम अभी दिवाली ऑफर निकाल रखे हैं हमने, जो भी इस वीडियो को देख रहा होगा इंस्टेंटली वॉशिंग मशीन फ्री, 32,500 की वॉशिंग मशीन फ्री, 4 साल की वारंटी मिलेगी। 2 साल की डब्बे पे लिखी है, ठीक है। 2 साल की एडिशनल वारंटी है, कस्टमर को विजिटिंग चार्ज देना है 2 साल की। कितने का सर? 82,000 रुपए का। 82,000 रुपए का, आप देख सकते हैं। यही मॉडल है सेम 55X82L, ये देखिए सेम एमआरपी है 1,30,000 रुपए, वही 82,000 का मिला। मैं यहाँ दे रहा हूँ 75,000 रुपए का। ओके। और इसमें भी आपको जो होगी 31,000 रुपए का ऑनलाइन बिक रहा है, मैं 26,000 का दूंगा। ओनली 26,000 रुपए। 3 साल की वारंटी आपको सेंसुई का मिल जाएगा, सोनी का मिल जाएगा, स्काईवाल का मिल जाएगा। ये 7,500 रुपए का टीवी, ठीक है। हाँ जी, ठीक है। सारे मॉडल मिल जाएंगे हमारे पास। सारे ही फ्रेश आर्टिकल आपको मिलने वाले हैं, सील पैक होंगे विद ब्रांड वारंटी आपको मिलने वाले हैं। 5 वाट का होता है, इतनी साउंड बार 6 फीट की हाइट होती है। ओके। ये हमारे पास मिल जाएगा 66,000 रुपए का, 66 का। 85,490 रुपए का एमआरपी है, हमारे पास मिलेगा सिर्फ मात्र, ये मॉडल है इसका 56,000 का, ओनली 56,000 के। देखिए 15,500 का लगा रखे है, आपके कस्टमर को 15,000 का दूंगा। ये है मॉडल WF डबल डोर का फ्रिज, 28,900 रुपए का, सील्ड पैक डब्बा पैक। और कितना लीटर? तुरंत गर्म पानी निकालेगा, कोई वेट करना ही नहीं, बटन दबाओ गर्म पानी निकलता ही रहेगा। ठीक है। ये आप देख सकते हैं लैपटॉप कम टैबलेट, ये लैपटॉप है i7, ठीक है। टच स्क्रीन है, इंडक्शन मिल जाएंगे, टॉप मिल जाएंगे, देख लीजिए आप। और सबके प्राइस लगे हुए हैं ये चीजें। राम राम, आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके मन पसंदीदा यूट्यूब चैनल लखन सागर व्लॉग्स में। गाइस आज मैं आपको लेके आया हूं पैसिफिक चैन प्राइवेट लिमिटेड पे। यहाँ पे आपको इलेक्ट्रॉनिक से ऑल आइटम आपको मिलने वाले बम्पर डिस्काउंट के साथ, यानी कि ऑनलाइन से सस्ते आपको मिलेंगे। कहाँ पर? पैसिफिक चैन पे, वो भी विद ब्रांड वारंटी, सील पैक प्रोडक्ट होंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं एलईडी का सेक्शन देखिए, कितनी एलईडी आपको मिलने वाली है, यानी बम्पर स्टॉक आपको मिलने वाला है। और दिवाली से पहले लूट सेल निकाली है सर ने, पूरी वीडियो वॉच कर लेना। आप ऑफर देख सकते हैं, ऐसे ऐसे ऑफर आपके लिए लेके आए हैं कि पूरे ऑनलाइन में भी आपको कहीं नहीं मिलेंगे। चाहे आप फ्लिपकार्ट सर्च कर लेना या अमेजोन सर्च कर लेना, मिलेंगे तो कहाँ पे? ओनली पैसिफिक चैन प्राइवेट लिमिटेड पे। ये देखिए स्टॉक देख सकते हैं, भैया से बोलूंगा थोड़ा आगे आके दिखाएं। ये देखिए साउंड बार की कंप्लीट रेंज आपको कहाँ मिलेगी? पैसिफिक चैन प्राइवेट लिमिटेड पे। प्रॉपर एड्रेस हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर रखा है, डिस्प्ले पे हमारे नंबर चल रहे हैं, उन पे आप कांटेक्ट कीजिए, आपको सारी डिटेल्स मिलने वाली है। पीछे आइए और भी स्टॉक आपको दिखाते हैं। यहाँ पे वॉशिंग मशीन, एसी, जूसर, मिक्सर वगैरह की कंप्लीट रेंज आपको मिलने वाली है। इधर देखिए बॉटल वगैरह आपको सारी चीजें मिलने वाली हैं, जो भी यानी कि हाउस होल्ड के आइटम होते हैं, सारी कलेक्शन आपको एक ही छत के नीचे मिल जाएगी बम्पर डिस्काउंट के साथ। तो पूरी वीडियो वॉच करना। आपको इंट्रोड्यूस करा देते हैं सर से, जो आगे हमें गाइड करने वाले हैं। नमस्कार सर, सबसे पहले तो आपका स्वागत है लखन सागर व्लॉग्स में। कैसे हो सर? बिल्कुल बढ़िया सर, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप लोग भी ठीक होंगे शायद, और दर्शक भी जो मेरी वीडियो को देख रहे होंगे वो भी सब कुशल मंगल होंगे। बिल्कुल सर। और सर एक बार हम अपनी फर्म के बारे में बताना चाहते हैं, जो ऑडियंस हमारे साथ न्यू जुड़ी है उनको गाइड कर दीजिए। क्या नाम? बिल्कुल सर, मेरा नाम रोहताज सिंह है और फर्म का नाम है पैसिफिक चेन प्राइवेट लिमिटेड। ये द्वारका सेक्टर 8 में लोकेटेड है, D130, डी ब्लॉक में 130 नंबर है। बेसमेंट में हमारा गोडाउन है, और यहाँ इजिली आप विजिट कर सकते हैं। बिल्कुल पास में मेट्रो स्टेशन है, वॉकिंग डिस्टेंस पे द्वारका सेक्टर 8 का। ठीक है। हाँ जी, जो हमारे से अगर एड्रेस और लोकेशन चाहिए जिसको, वो हमें को मिस कॉल भी करेगा तो हम एड्रेस लोकेशन भेज देते हैं कस्टमर के पास। ठीक है जी जी। बाकी सर किस किस प्रोडक्ट में डील करते हैं? बिल्कुल सर, आपके सामने है सारे प्रोडक्ट, मैं आपको 1 बाय 1 करके डिस्क्राइब कर देता हूँ, सारे प्रोडक्ट दिखा देता हूँ। ऑनलाइन क्या प्राइस है, हम क्या देते हैं सस्ता, हमारे से लेने से क्या फायदा है, ऑनलाइन लेने का क्या फायदा है, वो नुकसान सब आपको कंपेयर करके दिखा देंगे। हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक के सारे प्रोडक्ट मिल जाएंगे आपको। ओके जी, वो भी विद ब्रांड वारंटी, सील पैक, ब्रांड वारंटी, सील पैक। लेट्स गो और आपको दिखाते हैं 1 बाय 1 करके सारे प्रोडक्ट। ठीक है, ये देख लीजिए हम पैन इंडिया में कैसे डिलीवरी करते हैं, ऐसे पैकिंग होके जाती है हमारी, डब्बा पैक, सील्ड पैक कंपनी। ओके, इस तरीके से पैकिंग करके भेजते हो? हाँ, ये देखो, ये डिलीवरी कोरियर के थ्रू जाएगी। ठीक है। ऐसे बिल्कुल डब्बा पैक ऐसे बना के, बिल्कुल सील्ड पैक तो होती हैं, लेकिन हम वेल पैक करके ऐसे वाटर प्रूफिंग, बिल्कुल पानी वानी ना लगे। और जिस साइड में डिस्प्ले होता है उस साइड में हम एक गत्ता भी लगाते हैं। ओके। ताकि सेफ्टी के लिए डिस्प्ले में कुछ नहीं हो। और फिर भी अगर डिस्प्ले टूट फूट जाए, कस्टमर को ओपन नहीं करना होता, फिर भी हम प्रोटेक्शन देते हैं उसमें। ओके। हाँ, वैसे होता नहीं क्योंकि हमारे पास सील्ड पैक आता है, सील्ड पैक कस्टमर को देते हैं। ठीक है। ऐसे डब्बा पैक हो जाता है। पैन इंडिया में जैसे 55 इंच का टीवी है, अगर कोई मेरी वीडियो को देख रहा होगा तो ये हम उसको घर बैठे ही जी 600 रुपए डिलीवरी चार्ज लेंगे। और प्रीपेड ऑर्डर होगा, हमारे पास सीओडी वाला ऑप्शन नहीं होता। ठीक है। हम पहले पैसा ले लेते हैं पूरा कोरियर में और कस्टमर को यहाँ भेज देते हैं ऐसे। ठीक है। ऐसे आपके पीछे भी रखे हैं सारे, ऐसे पैकिंग होके जाता है हमारे पास।
ओके। बाकी आप देख सकते हैं हमारे पास एसी, फ्रिज, ये फ्रिज है साइड बाय साइड जी। आप देख लीजिए, ये डबल डोर का फ्रिज है, सॉरी साइड बाय साइड, ये आपको साइड बाय साइड मिल जाएगा। ठीक है। आपके पीछे ये वाला साइड बाय साइड मिल जाएगा। जैसे ये वाला फ्रिज है जी, ये ब्लैक कलर का 1,10,000 रुपए का, अमेजोन पे 1,20,000 रुपए का, 10,000 रुपए सस्ता है अमेजोन से। प्लस इसके ऊपर हम अभी दिवाली ऑफर निकाल रखे हैं हमने, जो भी इस वीडियो को देख रहा होगा इंस्टेंटली इस महीने की लास्ट तारीख 15 नवंबर तक हमारे पास स्कीम चल रही है। ठीक है। हम देंगे इस पे वॉशिंग मशीन फ्री, 32,500 की वॉशिंग मशीन फ्री, फ्रिज के साथ वॉशिंग मशीन फ्री, 32,000 की वॉशिंग मशीन फ्री, ओके। और 10,000 अमेजोन से सस्ता, प्लस है। 15,000 का क्रेडिट कार्ड पे डिस्काउंट। सो गाइज आप देख सकते हैं कितने बड़े डिस्काउंट आपको मिल रहे हैं, यानी कि वॉशिंग मशीन मिल रही है आपको फ्री। देखो मैं दोबारा से, हाँ जी दोबारा से एक्सप्लेन कर देता हूँ जी। अमेजोन पे ये 1,20,000 रुपए का है। ठीक है सर। मॉडल नंबर दिखा दीजिए, जूम कर लीजिए, कहीं कस्टमर सोचे कि वैसे हाँ बोल रहे ये हैं। ये आ रहा है 76CG8133B1 ब्लैक कलर का फ्रिज है। ठीक है। ये MRP इसका 1,40,000 रुपए। ठीक है। ठीक है, और हम इसको देंगे कस्टमर को 1,10,000 रुपए का। ठीक है सर। प्लस इस पे देंगे हम 15,000 का क्रेडिट कार्ड पे डिस्काउंट, ठीक है। और प्लस हम इस पे देंगे 32,500 रुपए MRP की वॉशिंग मशीन, 10 किलो की वॉशिंग मशीन, टॉप लोड वाली, 20 साल की वारंटी वाली, 20 साल की वॉशिंग मशीन की वारंटी है, और 20 साल की इसकी वारंटी है। ठीक है। जो कि आपको अमेजोन से कम आप मान लो 30 और 15 यानी कि 45,000 रुपए, और प्लस 10,000 रुपए सस्ता, 55,000 रुपए सस्ता पड़ेगा आपको। सो गाइज आप देख सकते हैं ऑफर कितना बड़ा आपको मिल रहा है, यानी कि 55,000 का आपको डिस्काउंट मिल रहा है। कहाँ पर? पैसिफिक चैन पे। 653 लीटर का फ्रिज है ये, और इस फ्रिज के साथ मेरे पास डिस्पेंसर वाला फ्रिज भी मिल जाएगा। ओके। जो आइस क्यूब वगैरह बाहर से निकलती है। जी जी। और इसमें सिल्वर कलर का लेगा तो सिल्वर कलर का और भी सस्ता है, 15,000 रुपए सस्ता है सिल्वर कलर का। ओके, इससे और 15,000 सस्ता है। सिल्वर कलर का 95,000 रुपए का है, 95 का, और वही सेम ऑफर है। ठीक है। जो वॉशिंग मशीन उस पर भी फ्री है, ओके। और क्रेडिट कार्ड पे डिस्काउंट है उस पर 12,000 का है, और बाकी अमेजोन से सस्ता तो हम देते ही है। क्या बात है सर। और ये बहुत ही डबल डोर बढ़िया का फ्रिज ऑफर देख लेके सकते आए हो। हैं, ये 26,500 का मिल जाएगा डबल डोर का। ठीक है। कन्वर्टेबल फ्रिज है आपको, ये हर एक चीज में ओरिजिनल और के सर सारे ही सील पैक विद ब्रांड वारंटी रहने वाले हैं ना? सील्ड पैक विद ब्रांड वारंटी। ओके। देखो मैं बताता हूँ, वीडियो डालने वाले बहुत सारे लोग मिल जी, जाएंगे जी। आपको, हजारों लोगों की वीडियो डली हुई है, हजारों की नहीं तो मान लो 10, 12, 20 लोगों की तो वीडियो डली हुई है। बिल्कुल सर, बिल्कुल। उसमें से मेरी 200 वीडियो आप निकाल के देखना, हम देते हैं डब्बा पैक, सील्ड पैक, ब्रांड वारंटी के साथ। ये देख सकते हैं जैसी कंपनी से सील आती है ना प्रॉपर, आपको वैसे ही मिलने वाली है। और ये देख सकते हैं बहुत किस डेट सारे को बनाया है, सारी चीजें आपको मिलने वाली हैं, यानी कि पूरे टैग वगैरह आपको मिलने वाले हैं। ये देखिए पूरा डब्बा पैक। बहुत सारे लोग आते हैं हमारे पास, बोलते हैं कि आपके पास एक्चुअली देखने के लिए नहीं है। जी, अब जी। ये देखने के लिए, जैसे अमेजोन फ्लिपकार्ट से खरीदता है कस्टमर, जी, जी। उसको कौन सा देखने के लिए मिलता है वहां पर? बिल्कुल सर। फोटो ही तो देखता है वो मॉडल नंबर डाल के फोटो देखो। 2 फायदे होते हैं ऑनलाइन के मेरे से खरीदने से। जी। मॉडल नंबर डालेगा, ऑनलाइन प्राइस चेक हो जाएगा, बिल्कुल। प्लस वो पिक्चर वगैरह तो दिखी जाएंगी, डब्बा पैक, सील्ड पैक, ब्रांड वारंटी के साथ। बल्कि कई मॉडल ऐसे हैं जो हमारे पास लेने से ज्यादा वारंटी है और ऑनलाइन लेने से कम वारंटी है। एग्जाम्पल के तौर पर दिखाता हूँ, ये एसर का टीवी है, देखो ये देखिए, ये हमने कितने का प्राइस लगा रखा है सर? 31,000 रुपए का। 31,000 का जी। अब देखो ये मॉडल मैं आपको सर्च करके दिखाता हूँ अभी, यानी कि आपको लाइव चेक कराएंगे हाँ जी, कितने का ऑनलाइन सेल हो रहा है और हमारे से आपको कितने का मिलने वाला है। एसर का जो ये टीवी है जी, अभी मैं डाला हूँ एसर, ये आपको मैं दिखाता हूँ, अमेजोन ही खोल लेता हूँ जी। ये देखिए अमेजोन पे आपको दिखा रहे हैं ये लाइव चेक करके। ये 36 वाट का है जी। अमेजोन पर, डॉल्बी एटमॉस, डॉल्बी विजन सब कुछ है। ये मॉडल इधर दिखा दीजिए आपको फ्लिज करके, ये मॉडल नंबर है, ये देख सकते ये हैं। प्रोडक्ट मॉडल नंबर AR55GR2851 UDFL, और ये देख लीजिए वही मॉडल है, ये नीचे मॉडल नंबर लिखा है तो भाई आप देख लेना। AR55GR। और प्राइस क्या है सर इसका? ये देख लीजिए, ये प्राइस है, सॉरी ये रहा 33,000 रुपए का, 32,999, 1 रुपया कम, 33,000 का। और हमने कितना का लगा रखा है सर? ये देखो 31,000। 31,000 का। और इसके अलावा क्या फायदा? देखो 2,000 का तो ये फायदा हो गया। बिल्कुल सर। इसके अलावा मैं फायदा बताता हूँ, ये ऑनलाइन मिलेगी 1 साल की वारंटी कंप्लीट और 1 साल की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी, यानी कि सिर्फ पैनल की। बट मेरे यहाँ से लेने से आपको मिलेगी 2 ईयर की वारंटी। ओके। कंप्लीट 2 ईयर वारंटी। ऑफलाइन लेने से 2 ईयर की वारंटी मिलती है। ठीक है। और उस पे आपको 2 ईयर की वारंटी पे आपको मतलब 2,500 3,000 का वो फायदा,
2000 ये सस्ता, 5000 का 5000 का डिस्काउंट और होगा। प्लस मेरे पास क्रेडिट कार्ड लेके आएगा कस्टमर HDFC का, जी तो उस पे भी डिस्काउंट दे देंगे हम। ठीक है, यानी उसपे अगर ये 2 टीवी लेगा मेरे से या फिर 50,000 की कोई भी शॉपिंग करेगा मेरे से 50,000 की, जी जी तो मैं 5,000 पे और सस्ता दूंगा। ओके, 5000 का और एडिशनल डिस्काउंट। ठीक है, 3 मंथ की EMI होगी, नो कॉस्ट EMI। ये देखिए आप यकीन मानो सर, हमारे पास सारे सर बम्पर स्टॉक लगाया हुआ है LED का, तो सर बम्पर नहीं, सुपर बम्पर बोलो, ये BPL की टीवी है, ये देखिए, BPL की टीवी है। यानी कि आपको बाहर मार्केट से लोकल लेने की कोई जरूरत नहीं है। इतने सस्ते रेट में ऑनलाइन से सस्ता, ऑफलाइन से भी सस्ता आपको कहाँ मिलेगा? पैसिफिक चैन पे आपको विजिट करना होगा या घर बैठे भी आप मंगा सकते हैं। ये है 55 इंच की QLED टीवी, ये देख सकते हैं, ये है ऑनलाइन 52 की, 52 की। ओके, हम देंगे यहाँ कस्टमर को 45,000 रुपए, 45,000 रुपए की। और प्लस इसमें हमारे से 4 साल की वारंटी मिलेगी। 4 2 साल की डब्बे पे लिखी है, ठीक है, 2 साल की एडिशनल वारंटी है। कस्टमर को विजिटिंग चार्ज देना है 2 साल की और 2+2 वारंटी। 4 ईयर की वारंटी किसी भी कंपनी में नहीं मिलती। ये देखिए 4 ईयर की वारंटी के साथ आपको ये BPL का मिल जाएगा, सबसे ज्यादा बेनिफिट। मॉडल नंबर वगैरह आप देख सकते हैं और सारे ही लेटेस्ट कलेक्शन है। 5510 रिसर्च कर लेना आप, हाँ जी, ऑनलाइन भी कंपेयर करके। 1 लाख रुपए MRP है, देखो 1 लाख रुपए, और आपको मिल रही है 45,000, यानी कि 50% से ज्यादा डिस्काउंट हो गया। और प्लस आपको 4 साल की वारंटी मिल रही है जी। ऐसे ही अगर आप 32 इंच का लोगे, देखो ये 32 इंच का वेबोस सीरीज का, ये देखिए 32 इंची 32 इंच का वेबोस सीरीज 3 साल की वारंटी के साथ है। ये 3 साल की कर्सर वाला माउस होता है इसमें, ठीक है। 3 साल की वारंटी मिलेगी सिर्फ मात्र 13,000 रुपए का। ओनली 13,000 रुपए में। हाँ जी, और ये मैं आपको 1 बाय 1 करके दिखा रहा हूँ। आप अगर 48 इंच का देखो, ये एसर का लोगे ना, 49,500 का है एसर का जी। 2 साल की वारंटी, वही डिस्काउंट वाला काम है हमारे पास, सस्ता मिलेगा आपको। और सील पैक होंगे सारे प्रोडक्ट को, कुछ भी अगर आप यहाँ से परचेज करते हैं, LED ले लीजिए, फ्रिज ले लीजिए, वॉशिंग मशीन ले लीजिए, यानी कि एवरीथिंग, कोई भी प्रोडक्ट। और BPL का अगर एंड्रॉइड लोगे, ये भी 3 साल की वारंटी के साथ है, ये सिर्फ 11,900 रुपए का। ठीक है, ये देख लीजिए 8,500 रुपए का, 8,000 का दे देंगे आपको, आपके कस्टमर को 8,000 का BPL का। ये देखिए BPL का प्राइम है, G5 है, YouTube है जी। स्मार्ट टीवी सिर्फ मात्र 8,000 रुपए, 8,000 रुपए में 8,000 का टीवी मिल जाएगा, बताओ। और विद लोकल वारंटी टीवी क्यों लेगा कस्टमर? और मैन्युफैक्चरिंग देख लीजिए सर, मई 2023 की मैन्युफैक्चरिंग है, 15,000 रुपए MRP है, कोई भी प्रॉब्लम। ये मॉडल है, ये देख सकते हैं हम यहाँ मॉडल और कंपेयर करके कर रहे हैं। अब आपको वीडियो बनाने का मोटिव क्या है? और बहुत सारे लोग वीडियो बनाते हैं जी। जिसके पास एक टीवी रखा होगा, अब कैमरा थोड़ा मना करेगा कि एक टीवी रखा है इसके पास वीडियो ना बनाए। बिल्कुल। अब कस्टमर कल को लेने जाएगा, वो टीवी मिलेगा ही नहीं। और मिलेगा क्या? वो ऑनलाइन वाला रिटर्न वाला माल होता है, ओपन पीस बेचता है। अगर आपको बोल दिया कि 55 इंच का टीवी ये मिल गया मेरे को, वो हमारे पास मिलेगा कंटिन्यू, आज लेने आओ, 10 दिन के बाद लेने आओ, 10 महीने के बाद लेने आओ, हमारे पास रेगुलर मिलेंगे। हमेशा वो डील रहती है जो हमारे पास डिस्काउंट है। हो सकता है आज वीडियो बन रही है जिसमें ये माल मटेरियल हमारे पास ना हो, कल को दूसरा मटेरियल आ जाएगा, लेकिन रहेगा डिस्काउंट में। बिल्कुल डिस्काउंट में मिलेगा। हर एक चीज को रिकॉर्ड नहीं कर सकते। जैसे सोनी का टीवी है, आप ये दिखा दीजिए सोनी का टीवी 55X82L, ये देखिए जुलाई की मैन्युफैक्चरिंग है 2023 की, और इसका ये MRP है 1,30,000 रुपए। सर मॉडल भी बिल्कुल न्यू रख रखे हैं सर आपने। सारे न्यू है 55X82L। अब आप देख सकते हैं, ये देखिए, हाँ जी 55X82L। अब आपको इसका मैं प्राइस बताता हूँ जी। इसका प्राइस ऑनलाइन भी दिखा देता हूँ। इसका मैं हम यहाँ पर देंगे 75,000 रुपए का। ओके, ऑनलाइन कितने का सेल हो रहा है वो भी आपको दिखाते हैं। ये ऑनलाइन देख लीजिए सर, यानी कि आपको कंपेयर करके दिखा रहे हैं। मैं छोटे से छोटा, बड़े से बड़ा दिखा रहा हूँ आपको। 55X82L कितने का सर? 82,000 रुपए का। 82,000 रुपए का, आप देख सकते हैं। यही मॉडल है सेम 55X82L। ये देखिए सेम MRP है 1,30,000 रुपए, वही 82,000 का मिला। मैं यहाँ दे रहा हूँ 75,000 रुपए का। ओके, और इसी में अगर 65 इंच का लेगा, ऑनलाइन हो रहा है 1,07,000 रुपए का, हम देंगे कस्टमर को 95 का, 95,000 रुपए का। तो आप देख सकते हैं कितनी बचत आपको मिलने वाली है। कहाँ से? पैसिफिक चैन आपको आ जाना है सीधे। और इसी में आपको मेरे को सब सैमसंग का मिल जाएगा, सोनी का मिल जाएगा, LG का मिल जाएगा, TCL का मिल जाएगा। आप ये एसर का 50 इंच का टीवी है, यानी कि सर बड़े बड़े ब्रांड्स आपको सारे यहाँ पे मिलने वाले हैं। हाँ जी, ये एसर का 50 इंच का टीवी है QLED 50 इंच का। ठीक है, मेरे पास मिलेगा सिर्फ मात्र 50 इंच का QLED टीवी 35,000 रुपए का, जो कि 2 साल की कंप्लीट वारंटी है मेरे पास। एक वारंटी मिल रही है, प्लस ऑनलाइन से सस्ता मिल रहा है। ठीक है। अब आपको मैं सेंसुई का दिखा रहा हूँ। ये सेंसुई का 70 इंच का टीवी है। 70 इंच का आप देख सकते हैं। आप देख सकते हैं 70 इंच का टीवी हम सिर्फ मात्र 63,000 का देते हैं। ओनली 63,000 का। डब्बा पैक, सील्ड पैक मिलेगा। कोई भी देख झोल वाला माल नहीं, कोई रिटर्न वाला माल नहीं। बिल्कुल। Amazon से रिटर्न नहीं, फ्लिपकार्ट से रिटर्न नहीं, पैक पीस मिलेगा।
65 इंच का टीवी देख लीजिए, आपको QLED मेरे पास 59,000 का पड़ेगा। और आपको ये बड़े बड़े टीवी, ये सैमसंग का जो नॉर्मल से नॉर्मल टीवी भी लोगे ना आप, ये देखो, ये देखिए, ये फुल HD टीवी है सैमसंग का। ये देखिए। सैमसंग का तो इसमें भी आपको जो होगी 31,000 रुपए का ऑनलाइन बिक रहा है, मैं 26,000 का दूंगा। ओनली 26,000 रुपए 3 साल की वारंटी। ठीक है, 3 साल की वारंटी के साथ आपको मिल रहा है। कहाँ से? पैसिफिक चेन से। डब्बा पैक, सील पैक, कोई खुला हुआ माल क्यों लेगा? देखो ऐसे कंडीशन से औरों की वीडियो देखते हो, उसके डब्बे की कंडीशन देख लो, गोडाउन में कूड़ा कबाड़ा भरा हुआ है। ये मिलेंगे यहाँ डब्बा पैक, सील्ड पैक, नए ब्रांड न्यू। अब आप ये देख लीजिए, और स्टॉक देखिए कितना बम्पर स्टॉक आपको। ये सोनी का टीवी है, ये देख सकते हैं। ये मॉडल है 43X70L जी, आप यकीन मानो, ये सॉरी K वाला मॉडल है, मैं K वाला मॉडल दूंगा 41,500 का। 41,500 में। हाँ जी, ठीक है, मैं आपको L वाला मॉडल भी दिखा देता हूँ। यानी कि आपको LED के ऊपर बम्पर डिस्काउंट आपको मिलने वाला, भर भर के डिस्काउंट आपको मिलने वाले। कहाँ से? पैसिफिक चेन से, क्योंकि आप देख सकते हैं LED का एक्चुअली बम्पर स्टॉक काफी नीचे रखा हुआ है, ये मॉडल है। ये देख सकते हैं। हाँ जी, सीरियल नंबर थोड़ा मैं हाइड कर देता हूँ, क्योंकि सीरियल नंबर 43X70L, ठीक है, ये ऑनलाइन कस्टमर गूगल में सर्च कर लेगा जी। और मेरे पास ले लेगा। मैं ये दे दूंगा कस्टमर को सिर्फ 41,500 का, 41,500 में, जो कि ऑनलाइन 46,500 से ज्यादा का है। ओके। हाँ जी, इसी में मेरे पास LG में मिल जाएगा, वेबोस सीरीज में मिल जाएगा। ये वेबोस का सीरीज देख लीजिए, BPL का 3 साल की वारंटी आती है इसमें, एक्चुअली बहुत लंबा बना है। ऊपर देख लीजिए BPL के जो फुल HD स्मार्ट टीवी रखे हैं, सिर्फ 21,000 रुपए का, 21,000 रुपए, 3 साल की वारंटी। ओके। आप और दिखा देता हूँ, आपको एक यूनिक चीज दिखा देता हूँ। यानी कि साइज आपको सारे मिलने वाले हैं यहाँ पे। ये देख लीजिए, ये है QLED टीवी, 32 इंच में, किसी भी कंपनी का नहीं है। ओके। ये मॉडल नंबर मैं आपको अभी दिखा दूंगा, मॉडल नंबर। ये आप इसकी कॉन्फ़िगरेशन देखिए, डॉल्बी और 30 वाट के स्पीकर हैं, 16 GB रैम है इसके अंदर, और 1.5 GB रैम है, 16 GB रोम है इसके अंदर। स्टोरेज आप देख आपको मैं इसका मॉडल नंबर दिखा रहा हूँ एग्जैक्ट। ये मॉडल है इसका, ये रहा AR32GR2841, यानी कि आप ऑनलाइन कंपेयर कर सकते हैं। हाँ जी, मैं आपको फ्लिपकार्ट खोल के दिखा देता हूँ। फ्लिपकार्ट अमेजोन पे सेम अपडेट होता है इसका प्राइस। QLED टीवी है, 32 इंच का QLED टीवी। ये देखिए, 16,000 रुपए का है ना सर जी। आपके यहाँ पर मेरे पास मिलेगा 15,000 रुपए का, ओनली 15,000 रुपए का, और प्लस 2 साल की वारंटी कंप्लीट। ऑनलाइन देखो, ये वारंटी दिखाता हूँ आपको, मैं आपको अमेजोन पे दिखाता हूँ, क्योंकि यहाँ पर वारंटी के बारे में डिटेल लिखते नहीं, थोड़े से कम लिखते। मैं अमेजोन पे दिखा देता हूँ। ये देखो, मैंने ये खोल लिया, 16,000 रुपए का है, सेम प्राइस जी। और 1 ईयर सपोर्ट वारंटी, मैन्युफैक्चर डिफेक्ट ओनली, और 2 अनदर ईयर कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी है इसकी जी। कंप्लीट वारंटी नहीं है। ये देखो, ठीक है, वारंटी इन्फॉर्मेशन 2 ईयर कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी प्रोवाइड बाय मैन्युफैक्चरर, डेट ऑफ परचेज। जी। यहाँ पर मेरे पास कंप्लीट वारंटी मिलेगी। देखो, ये आगे लिख रखा है कॉन्टैक्ट सोल्ड न्यू सर्विस। ठीक है, हमारे पास कंप्लीट वारंटी के साथ मिलेगा ये। मतलब आपको 1500-1600 रुपए का वारंटी का बेनिफिट होगा, प्लस 1,000 रुपए सस्ता होगा, 2,500-3,000 रुपए का सस्ता होगा, जो कि छोटी सी अमाउंट का, 10-15,000 की चीज की। बाकी आपको दूसरे प्रोडक्ट में दिखा देता हूँ। TCL का फुल HD टीवी मिल जाएगा मेरे पास, 32 इंच में फुल HD, मोस्टली कंपनी का आता नहीं। आपको सेंसुई का मिल जाएगा, सोनी का मिल जाएगा, स्काईवाल का मिल जाएगा, ये 7,500 रुपए का टीवी। ठीक है, हाँ जी, जैसे कि मैंने ये शिफ्ट टीवी बताए आपको। बाकी हमारा गोडाउन बगल में, पीछे से उठा के देंगे आपको। ये JBL के साउंड बार मिल जाएंगे आपको। ठीक है, साउंड बार की भी आपको कंप्लीट रेंज आपको यहाँ पे मिलने वाली है। सोनी के मिल जाएंगे, LG के मिल जाएंगे। ये सारे सैमसंग के साउंड बार हैं, LG के हैं, साउंड बूफर है, पार्टी स्पीकर है, ये सारे मॉडल मिल जाएंगे हमारे पास। सारे ही फ्रेश आर्टिकल आपको मिलने वाले हैं, सील पैक होंगे, विद ब्रांड वारंटी आपको मिलने वाले हैं, और डिस्काउंट आपको काफी अच्छे खासे यहाँ से मिल जाएंगे, यानी कि भर भर के डिस्काउंट आपको। डॉल्बी एटमॉस में अगर किसी को चाहिए, मेरे पास मोस्टली मैं कौन से ब्रांडों में डील करता हूँ, सोनी का, सैमसंग का, TCL का, BPL का, एसर का, ठीक है, और LG का, ये ब्रांड मिल जाएंगे। ये देख लीजिए, LG का 65 इंच का टीवी है। मॉडल नंबर दिखा दीजिए, 81,000 रुपए का ऑनलाइन बिक रहा है। ये मॉडल नंबर है इसका, ठीक है, 65UR8040 जी PSB। ठीक है, आप कंपेयर कर, हमने यहाँ 71,000 रुपए का लगा रखा है जी, 71,500 का, 81 का बिक रहा ऑनलाइन। मैं आपके कस्टमर को दूंगा सिर्फ मात्र 70,000 रुपए का सर। आपकी वीडियो देख के 70,000 का दे दूंगा। आपको स्क्रीनशॉट साथ मिलाना होगा, आपको मिल जाएगा 70,000 रुपए में। हाँ जी, ऐसे हम ज्यादातर प्रोडक्ट सर कंपेयर करके दिखाते हैं, क्यों? क्योंकि ऑनलाइन से सस्ता देते हैं, ऑफलाइन से भी सस्ता देते हैं, इसलिए आपको कंपेयर करके दिखाते हैं। देखो, हम और कोई भी जेन्युइन चीज देते हैं, ब्रांड वारंटी के साथ देते हैं।
कस्टमर को कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर मेरे से कोई टीवी लेगा 55 इंच का टीवी, जी किसी भी ब्रांड का 55 इंच का, ये टीवी, ये हम साउंड बार बेचते हैं 9,000 रुपए का। देखो ऊपर प्राइस भी लगा के हमने 9,000 का। ठीक है। 240 वाट का TCL का साउंड बार है, ये मॉडल है, ऑनलाइन चेक कर लेगा, 10,000 रुपए का। TS6110 ये मॉडल है इसका। ठीक है। ऑनलाइन 10,000 का बिक रहा है, अभी कुछ दिन पहले 11,000 का भी बिक रहा था। जी, अप डाउन चलते रहते हैं ऑनलाइन। ये 200, ये कॉन्फ़िगरेशन 240 वाट का वायरलेस साउंड बार है ये। ठीक है। वूफर को कहीं रख दो, साउंड बार को कहीं रख दो। ओके। ये अगर 55 इंच का टीवी लेगा, ये कोई भी 55 इंच का टीवी लेगा, उसके साथ ही हम 6,000 का देंगे। ओके। वैसे 9,000 का, अगर 9,000 का सेल कर रहे हैं वैसे सीधा। अगर कोई सिंगल ये परचेज करता है तो 9,000 का मिलेगा। अदरवाइज टीवी के साथ लेगा तो हम दे देंगे मात्र 6,000 रुपए। 6,000 रुपए का टीवी के साथ। ठीक है। मतलब दिवाली 1+1 हो गया, किस्म का डिस्काउंट हो गया आपको। बाकी ये सारे प्रोडक्ट देख सकते हैं, नीचे पीछे कूलर है, साउंड बार है। साउंड बार में हमारे पास ये जैसे ओके 55 है, ओके 75 है, OL 100 है। OL 100 दिखाया नहीं मेरे पास। देखो ये जो चीजें कहीं नहीं मिलती ना, वो हमारे पास मिलती है। देखो ये OL 100 पीछे देखो रखे हैं। ये पीछे भी OL 100 रखे हैं। ओके, आप देख सकते हैं ना कि स्टॉक आपको बम्पर मिलने वाला है। कोई अगर बल्क क्वांटिटी में यहाँ से ये OL 100 ऑनलाइन 65,000 का बिकता है, हमारे पास मिलेगा 50,000 रुपए का। 50,000 रुपए में। हाँ जी। ठीक है। हर एक डिस्काउंट मिलेगा सर, हर एक चीज में। ये छोटे से छोटे देख लीजिए, ये देखिए एओ स्मिथ के गीजर वगैरह यहाँ रखे हैं, लिव प्योर के RO रखे हैं, गैलन के टोस्टर रखे हैं। अगर आप थोड़ा सा और आगे आएंगे तो ये साउंड बार रखी है पीछे सैमसंग की, B400 सॉरी ये है B670। ओके। डॉल्बी एटमॉस वाली, डॉल्बी साउंड के साथ आती है और इसमें रियर स्पीकर के साथ होता है ये। बाकी आप हमारे पास माइक्रोवेव ओवन वगैरह IFB के मिल जाएंगे, हायर के मिल जाएंगे, LG के मिल जाएंगे, ये सब मिल जाएंगे। LG का माइक्रोवेव ओवन 28 लीटर का सिर्फ मात्र 11,500 रुपए का। ओके, 11,500 रुपए में 28 लीटर का। सैमसंग का आपको मिल जाएगा 13,500 का। ये देख लीजिए, ये सैमसंग के 5033C के। मॉडल नंबर भी दिखा दीजिए, ऐसा कुछ नहीं है। आपको डब्बा पैक, सील्ड पैक मिलेंगे। मॉर्फी रिचर्ड का आपको OTG मिल जाएंगे, माइक्रो ओवन मिल जाएगा OTG का 25 लीटर का, ये OTG है। 60 लीटर का OTG मिल जाएगा आपको, 40 लीटर का OTG मिल जाएगा, 28 लीटर का मिल जाएगा, 10 लीटर का OTG भी मिल जाएगा हमारे पास। ये देखिए, यानी बाकी आप सारे प्रोडक्ट दिखा दीजिए। देखो जो प्रोडक्ट हमारे पास काफी है, मैं आपको वीडियो में शायद नाम भी ना ले पाऊं, लेकिन आपको कैमरे में नजर आ जाए। हमारे पास जूसर, मिक्सर ग्राइंडर, राइस कुकर, केटल, बोतल और आपको सारी रेंज। वाशर देखो, जो पीछे कोरियो का वाशर रखा है, 4,500 रुपए की वॉशिंग मशीन मिल जाएगी, 7.5 किलो की। ओके, 7,500 रुपए, सॉरी 7.5 किलो की, 4,500 रुपए की। ये देख सकते हैं कोरियो की आपको मिलने वाली है। हाँ जी, जिनको वाशर चाहिए होता है IFB के मिल जाएंगे आपको, बटरफ्लाई के मिल जाएंगे, ये राइस कुकर वगैरह देख सकते हैं आप। बिल्कुल ऐसे कैसे पैकिंग देखो ना सर, इतनी जबरदस्त पैकिंग है। डब्बा पैक, सील्ड पैक। क्यों ओपन पीस लेगा कस्टमर हमारे से? और सारे ऑनलाइन ऑफलाइन से सस्ते हैं। हाँ जी, सारे ऑनलाइन ऑफलाइन से सस्ते मिलने सर। ऑनलाइन से आप 100 रुपए की चीज लोगे ना, उसमें भी हम ऑनलाइन से सस्ता देंगे। आज अगर वो फ्री में मिलेगी तो हम फ्री के साथ गिफ्ट भी लगा के देंगे। ठीक है। हाँ जी, कोई कस्टमर बोले कि 0 में मिल रही है, हम फ्री में दे देंगे। आओ आपको दिखाता हूँ। चलिए और कलेक्शन आपको दिखाते हैं। अब आपको छोटे छोटे वीडियो देखो, वीडियो तो सारी बनती है हमारे पास। प्रोडक्ट कोई दिक्कत नहीं है, सारे प्रोडक्ट मिल जाएंगे। जो कस्टमर हमारे पास नहीं मिला, हमारे पूल की जगह वॉशिंग मशीन मिल जाएगी, फ्रिज मिल जाएगा, चिमनी भी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। चिमनी हमारे पास कैफ की मिल जाएंगी, चिमनी और फाइबर की चिमनी मिल जाएंगी। और आपको सारे ब्रांड देख सकते हैं हमारे पास, सारे मिलेंगे सर। ये डाइकन के AC हैं, ये सारे हिटैची के हैं। सर AC पे हम क्या ऑफर चला रखा है इस टाइम? ऑफिस जैसे अभी बहुत सारे लोग मेरी वीडियो को जम्मू, श्रीनगर वगैरह से देख रहे होंगे, हिमाचल से देख रहे होंगे, उनको हॉट एंड कोल्ड AC भी मिल जाएंगे हमारे पास। ओके, हाँ जी, ठीक है। हर एक सीजनल, हम सीजन के हिसाब से चलते हैं। ये देखिए, हॉट एंड कोल्ड। और आपको कमर्शियल AC, कैसेट AC वो भी मिल जाएंगे हमारे पास। और कमर्शियल पैनल भी मिल जाएंगे, बड़े पैनल LG और सैमसंग के। जो 98 इंच का पैनल है ना, उसका MRP 18 लाख रुपए है, हमारे पास 6 लाख रुपए का मिलेगा। ओके, हाँ जी, 98 कमर्शियल पैनल की बात कर रहा हूँ मैं जी। टीवी का भी काम करेगा और उसको 24 घंटे चला सकते हो आप। ठीक है। हाँ जी, ये देखिए 86 इंच का सेंसुई का 1.5 लाख रुपए का मिल जाएगा ये। ठीक है। हाँ जी, ये देखिए पूरी पैकिंग वगैरह आप देख सकते हैं, जो कंपनी से पैकिंग आती है वो इस टाइप के आपको कहीं मिलेगा नहीं, स्टॉक ही नहीं मिलेगा। ये ऐसी कंडीशन, डब्बा पैक, सील्ड पैक। ये V90DW, ये 2000
आसपास वाट का होता है, इतनी साउंड बार 6 फीट की हाइट होती है। ओके। ये हमारे पास मिल जाएगा 66,000 रुपए का, 66 का। हम ठीक है। वीडियो में प्राइस बताते हैं सर, अब प्राइस बताने के बाद भी किसी का इंटरेस्ट जाग रहा होगा ना, तो जी। वही रहेगा, ऐसा नहीं है कुछ भी चेंज नहीं होने वाला। ठीक है। वीडियो में मेरी थोड़ी सी साउंड है ना, मैं बता दूं, हमारा लाइक अग्रेसिव साउंड सा लग रहा है आपको, मेरी कस्टमर को, देखने वालों को भी लग रहा होगा। एक्चुअली क्या है, हम डिस्काउंट देते हैं, बातें नहीं करते, हम डिस्काउंट दे के दिखाते हैं। बिल्कुल। कस्टमर को अगर ट्रस्ट नहीं होगा हमारे पे, या फिर हम क्या चीज दे रहे हैं, अब लोगों के ऑनलाइन प्राइस के अलावा कहाँ जाएगा, या कस्टमर के पास इतना टाइम थोड़ा होगा कि वो प्राइस चेक करने के लिए 50 दुकानों के पास जाएगा। बिल्कुल सर, ऑनलाइन कंपेयर करते हैं। इजी वे है ऑनलाइन प्राइस क्या है, उससे हम सस्ता देते हैं। ठीक है। डब्बा पैक देते हैं। अब रिटर्न वाला मार्केट में माल होगा, अगर किसी कस्टमर को मान लीजिए 10 टीवी चाहिए जी, तो वो 10 टीवी थोड़े मिलेंगे रिटर्न वाले, उसके पास एक क्वांटिटी होगी, 2 क्वांटिटी होगी। बिल्कुल। तो वो सेम क्वांटिटी दे नहीं पाएगा। हमारे पास मिलती है सेम क्वांटिटी, चाहे 1000 पीस ले लो, 1000 भी मिलेंगे। ठीक है। ये देखो सारे, ये फ्रिज है हमारे पास, ये है ब्लैक बॉडी में आता है, 584 लीटर का फ्रिज है, 85,490 रुपए का MRP है। हमारे पास मिलेगा सिर्फ मात्र, ये मॉडल है इसका 56,000 का, ओनली 56,000 के अंदर हाँ जी। आपको मिल रहा है। ठीक है। 584 लीटर का डबल डोर में कैलविनेटर का। आप ये देख लीजिए, पीछे ओ जर्नल के एसी है, IFB के हैं, सैमसंग के हैं, BPL के हैं। ये BPL का 2 टन का एसी मेरे पास मिल जाएगा मात्र ओनली 45,000 रुपए का, 45,000 और ड्यूल इन्वर्टर है। ओके। ऐसे वोल्टाज के मिल जाएंगे, आप देख सकते हैं। ये पीछे डाइकन के हमारे पास रखे हैं। यानी कि एसी का भी बम्पर स्टॉक आपको यहाँ पे मिलने वाला है। ओरिजिनल का है सर, सारा स्पीकर अगर, ये तो मैं एक्चुअली मैं इस गोडाउन में, मैं आपको मेरे पीछे 4 गलियां पीछे गोडाउन एक और है, वो भी हमारा भरा पड़ा है। फ्रिज अगर हमने हैवी जो ज्यादा बड़े आइटम है वो हमने वहां रख रखे हैं। ठीक है। हाँ जी। और फैन की रेंज भी आपको मिलने वाली है, आप देख सकते हैं। फैन अगर हमारे पास, ये पीछे आपके देख लीजिए, बजाज के फैन है, 50% ऑफ मिल जाएगा सारा। ये देखिए, जितने पीछे फैन लगे हैं सारे, ये सारे बजाज के फैन है ना सर, 50% ऑफ है। 50% ऑफ है, वो जैसे भी सील पैक। जैसे कि अभी गीजर का सीजन स्टार्ट हो गया, ये गीजर है हमारे पास, फ्लामिंगो का, मोरफी रिचर्ड का, मैकोए का, ओरिएंट का, मोरफी रिचर्ड के मिल जाएंगे, एयर फ्रायर वगैरह, ये सब आपको मोरफी रिचर्ड के आपको वो भी मिल जाएंगे, क्या नाम है, गीजर भी मिल जाएंगे, हैवेल्स के मिल जाएंगे, और क्रम्पटन के मिल जाएंगे। ये आपको सारे मिल जाएंगे। देखो ये हायर के ऐसे वर्टिकल वाले, ये सारे गीजर तो हैं सर, सब हमारे पास ये सब भरा हुआ है सामान सर। आप ये देख लीजिए, ये है वॉशिंग मशीन 6 किलो की जी। हमारा प्राइस दिखा दीजिए, मॉडल दिखा दीजिए। ये देखो, ये देखिए प्राइस 15,500 का लगा रखे है, आपके कस्टमर को 15,000 का दूंगा। ये है मॉडल WF-VB60। ये देखिए, जूम करके आपको दिखाते हैं, ये देख सकते हैं मॉडल नंबर। आप कंपेयर कर लेना ऑनलाइन से, आपको ऑनलाइन से सस्ता मिलने वाला है। अरे सर कंपेयर करके दिखाओ सीधा तुरंत। देखो ये देखिए, साथ के साथ आपको दिखा भी रहे हैं। 7 किलो की वॉशिंग मशीन है 21,500 की, और 6 किलो की ये है, इनबिल्ट हीटर के साथ आती है। 20,000 की बिक्री है, हम यहाँ दे रहे हैं 15,000 की। 5,000 का, 20,000 की प्रोडक्ट पर 5,000 का डिस्काउंट है। बिल्कुल सेम वॉशिंग मशीन है। देखो 6 किलो की फुल्ली ऑटोमेटिक फ्रंट लोड वॉशिंग, ये मॉडल है WF-VB601MS। और ये दिखाओ मॉडल WF-VB6010MS, सेम मॉडल, सब कुछ सेम। डब्बा पैक, सील्ड पैक मिलेगी 15,000 रुपए की। क्यों आप 20,000 रुपए लगाएंगे बताओ? Amazon हमारा कौन सा काका लग गया है? बिल्कुल जी है। आप बताओ, जिसको डिस्काउंट लेना है ना, वो कहाँ जाएगा? पैसिफिक चैन। बिल्कुल सर, आपने सही बताया। आप ये देखो, मेरे पास कैलविनेटर के डबल डोर के फ्रिज मिल जाएंगे। डबल डोर का फ्रिज 28,900 रुपए का, सील्ड पैक, डब्बा पैक, और कितना लीटर? 335 लीटर की कैपेसिटी। 335 लीटर में इसमें मेरे पास 236 लीटर का मिल जाएगा डबल डोर कैलविनेटर में ही, 21,500 का। सैमसंग का मिल जाएगा 22,000 रुपए का, LG का मिल जाएगा 23,000 रुपए का, वर्लपूल का दे दूंगा 24,000 रुपए का। सर डिलीवरी तो ऑल इंडिया में कहीं भी हो जाएगी? डिलीवरी ऑल इंडिया में कहीं भी हो जाएगी। उस डिलीवरी का चार्ज लगेगा डायमंड साइज के अकॉर्डिंग। अगर टीवी लेगा 32 इंच का 300 रुपए में डिलीवरी हो जाएगा, 43 इंच का लेगा 400 रुपए में डिलीवरी हो जाएगा, 55 इंच का लेगा 600 रुपए में, 65 इंच का लेगा 800 रुपए में, और 75 इंच का टीवी लेगा तो 1,500 रुपए में डिलीवरी कर देंगे ऑल ओवर इंडिया। यानी कि सर ने प्राइस भी आपको डिलीवरी चार्जेस साथ साथ क्लियर कर दिए। कितना लगेगा? देखो डिलीवरी के साइज से लगता है, और उसमें पैकिंग वगैरह हैंडलिंग सब कुछ आ गया जी, जिसमें पैकिंग का बबल रोल भी लगता है, बड़ा महंगा आता है प्लास्टिक के। अब ये देखो, सारी ये वॉशिंग मशीन है, सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन, फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन, सब मिल जाएंगे हमारे पास। कोई भी लेगा वॉशिंग मशीन में भी। और क्रेडिट कार्ड पर डिस्काउंट, एक मेन थिंग तो मैंने बताया नहीं,
क्रेडिट कार्ड पे कई वॉशिंग मशीन फ्रंट लोड पे तो ऐसा डिस्काउंट है 12-12 हजार का, 10-10 12 हजार का सर। हाँ जी हाँ जी। अब आप फॉर एग्जाम्पल 12 हजार का डिस्काउंट आपको क्रेडिट कार्ड पे मिल जाएगा। ऑलरेडी डिस्काउंट आपको अमेजोन फ्लिपकार्ट से मिल ही रहा है। अमेजोन फ्लिपकार्ट से क्रेडिट कार्ड से ज्यादा डिस्काउंट मिलेगा हमारे पास। कैसे मिलेगा देखो, अमेजोन फ्लिपकार्ट से मैं मान लीजिए एक वॉशिंग मशीन 5,000 पे सस्ती दे रहा हूँ या 4,000 पे सस्ती दे रहा हूँ, बिल्कुल उसके ऊपर क्रेडिट कार्ड से और एडिशनल डिस्काउंट है। एडिशनल हो गया। आप यकीन मानो कई वॉशिंग मशीनों में 10-10 हजार का, 12,000 का फ्रंट लोड में भी डिस्काउंट है। ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं 35,000 रुपए की सैमसंग की 20 साल की वारंटी के साथ 8 किलो की फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन दे रहा हूँ, प्लस उस पर 5,000 का क्रेडिट कार्ड से डिस्काउंट मिलेगा। और वही वॉशिंग मशीन 42,000 रुपए की ऑनलाइन बिक रही है, कस्टमर को कितना मिलेगा डिस्काउंट? 3,000 का, 4,000 का। उसके अगर डिस्काउंट लगाओ तो सस्ता, फ्री में कोई नहीं देने वाला। अगर कोई मेरी वीडियो को देख के सोच रहा है कि यहाँ फ्री में मिल जाएगा, नहीं। हम देखो मार्जिन चाहिए हमें भी, आगे हमारे भी खर्चे हैं, थोड़े से हैं लेकिन थोड़े खर्चे हैं तो थोड़ा मार्जिन, ज्यादा खर्चे होंगे जिसका ज्यादा मार्जिन है। ज्यादा मार्जिन। अब जो स्टोर का 20 लाख रुपए का बिजली का बिल भरेगा, मैं यहाँ 4,000 का बिजली का बिल भरूंगा, तो मेरा खर्चा उसके हिसाब से होगा ना। बिल्कुल सर। कमाई भी उसके हिसाब से होगी, तो उसके हिसाब से ही हम रेट दे रहे हैं। कस्टमर ये सोच रहा है इनके पास सस्ता कैसे आता है? देखो मेरे पास सस्ता आया, मेरा कम मार्जिन है, कम खर्चे है मेरे, तो उसके हिसाब से मैंने डिस्काउंट दिया कस्टमर सेल कर रहे हैं। बिल्कुल अकॉर्डिंग टू एक्सपेंस के अकॉर्डिंग। अगर मेरा एक्सपेंस ज्यादा होगा तो लाइक ऑब्वियसली मैं मार्जिन भी कम दे पाऊंगा। बिल्कुल सर। कस्टमर को डिस्काउंट दे नहीं पाऊंगा, क्योंकि काफी सारे खर्चे होते हैं, रेंट हो गया, बिजली का बिल हो गया, स्टाफ का खर्चा हो गया, काफी चार्जेस होते हैं। आप देखो ये है एवरीडे का जी इंस्टेंट गीजर, तुरंत गर्म पानी निकालेगा, कोई वेट करना ही नहीं, बटन दबाओ गर्म पानी निकलता ही रहेगा। ठीक है। 1,600 रुपए का, कहीं भी कोई भी इंस्टेंट गीजर किसी भी कंपनी का कहीं भी 2,500 से कम नहीं मिलेगा। अमेजोन पे देख लो, कहीं भी देख लो, यहाँ मिलेगा 1,600 रुपए का। ठीक है। हाँ जी, ये देख लीजिए, ये आपके पीछे एयर फ्रायर है, गैलन का एयर फ्रायर है, नोविटा का एयर फ्रायर है, और ऊपर मोर्फी का एयर फ्रायर है, और वो उधर फिलिप्स का एयर फ्रायर है, क्रम्पटन का एयर फ्रायर है। ये सारे एयर फ्रायर ऑनलाइन से सस्ते। फिलिप्स का 5700 रुपए का, 6500 का लगा के 6500 रुपए का लगा के 6,000 का देंगे, और ऑनलाइन 7100-7200 रुपए का है। ये नोविटा क्रम्पटन का देख सकते हैं डिजिटल वाला। एक ये देख लीजिए मोर्फी रिचर का यूनिक है, एयर फ्रायर प्लस ओटीजी दोनों का काम करेगा। ठीक है। 1 वे 2 वर्क। आप ये देखिए सिंगल डोर फ्रिज 7,500 रुपए का, बार फ्रिज बोलते हैं इसको। ये चाहिए तो ये मिल जाएगा, ये 8,500 का मिल जाएगा सिंगल डोर का। ये 14,500 का मिल जाएगा। वर्लपूल का फ्लावर पेंटिंग के साथ 13,000 रुपए का मिल जाएगा। ये आप देख सकते हैं लैपटॉप कम टैबलेट, ये लैपटॉप है i7। ठीक है। टच स्क्रीन है और बैकलाइट कीबोर्ड के साथ है, फिंगरप्रिंट सेंसर है, लैपटॉप कम टैबलेट, ये देखिए, और बुलेट ट्रेन की तरह चलेगा। 16 GB रैम, SSD 512, विंडो 10, फिंगरप्रिंट सेंसर, और आप यकीन मानो मेटल की बॉडी, लाइट वेट, कहीं भी आप कैरी करके ले, प्रोफेशनल लैपटॉप। ऑनलाइन 2.25 लाख रुपए का है, हमारे पास मिलेगा सिर्फ 40,000 रुपए का। ओनली 40,000 रुपए का। हाँ जी। ये कॉन्फ़िगरेशन दिखा दीजिए, मॉडल भी दिखा दीजिए कॉन्फ़िगरेशन, ये देख सकते हैं। हाँ जी, HP 1030 G4 कोर i7 8 जनरेशन, ये कॉन्फ़िगरेशन लिखी हुई है। ये देखिए सारा आप देख सकते हैं, यानी कि डिस्काउंट देखिए कितने भर के आपको मिल रहे हैं यहाँ पे। डिस्काउंट तो सर हमारा डिस्काउंट, मेरा नाम डिस्काउंट ही रख दीजिए, डिस्काउंट सिंह, आपको कोई दिक्कत नहीं। जी जी आगे से सर को इसी नाम से जाना जाएगा। हाँ जी, डिस्काउंट सिंह कहाँ मिलेगा। आप देखो एक्चुअली क्या होता है, लोग वीडियो बनाने का मेरे को कोई मोटिव ऐसा नहीं है कि मैं आपको क्या दे रहा हूँ, कस्टमर को खुद ही एनालाइज करना है मैं क्या दे रहा हूँ, कस्टमर को कहाँ क्या मिल रहा है। बिल्कुल, यहाँ से आपको कंप्लीट रेंज मिल जाएगी, जिसको शादी वगैरह में देना, पूरा गिफ्ट एक साथ मिल जाएगा। वन स्टॉप सोल्यूशन है यहाँ पर शादी में देने के लिए, सारे आइटम मटेरियल मिल जाएगा। ठीक है। और किसी को अपना फ्लैट वगैरह न्यू कहीं शिफ्ट हुआ है, यहाँ पर कहीं शिफ्ट होना चाह रहे हैं, और आपको सारी रेंज चाहिए, AC, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, सब मटेरियल यहाँ हमारे पास मिल जाएगा। आपको दिखाता हूँ और रेंज क्या दिखा, ये देखो मेरे पास आपको डिश वॉशर है तोशिबा का, ये देखिए डिश वॉशर की रेंज आपको मिलने वाली है। ये देखो सर मैं दिखाता हूँ आपको, तोशिबा का आप डिश वॉशर दिखा दीजिए, मॉडल नंबर ये है इसका, ये देखिए 15FB डिश वॉशर। ये देखो मैं आपको दिखाता हूँ तोशिबा का, ऑनलाइन कंपेयर करते हैं। ये देखो सर, मैं फ्लिपकार्ट अमेजोन खोल लेता हूँ जी, ये अमेजोन पर डिश वॉशर है, मॉडल देख लीजिए DW 15F2BS, और ये देखो मॉडल सर WF15 15 प्लेस का है, 15 प्लेस सेटिंग, यही सेम मॉडल कितने का बिक रहा है सर? 45,000 रुपए का। ये देखिए
34,000 रुपए का देंगे हम सर। ओके 34,000 का, ठीक यानी कि है। 11,000 का डिस्काउंट दे रहा हूँ ऑनलाइन से। जी और ये देखो नीचे ये भी डिशवॉशर है, हाई सेंस का 15 प्लेस का ये मॉडल है, एमआरपी ये लिखा हुआ सब कुछ, सब सारी डिटेल के साथ। ठीक ये है। देखो अमेजोन पे दिखाता हूँ इसको भी, सॉरी हाँ यही है, 1H15DSS कितना का बिक रहा है सर? 37,000 रुपए का ना। 37,000 रुपए, हमने क्या प्राइस लगा रखा है? 25,500, डब्बा पैक सील्ड पैक मिलेगा बिल्कुल ब्रांड की वारंटी के साथ। ओनली 25,500 का, 25,000 का देंगे सर आपकी वीडियो को देख के। 25,000 रुपए का 500 का और यानी डिस्काउंट। कि इसमें भी 13-14,000 रुपए की बचत है। ठीक है। तो हर एक कस्टमर को मतलब देखना कि मेरे को क्या मिलता है, क्या डिस्काउंट। डिस्काउंट कहना अलग होती है, डिस्काउंट मिलना अलग बात। आप ये मॉर्फी रिचर्ड के देख सकते हैं हमारा, ये आपको पीछे कैप के देख लीजिए पूरी रेंज लगी हुई है। आपको बर्नर मिल जाएंगे, इंडक्शन मिल जाएंगे, टॉप मिल जाएंगे, देख लीजिए आप। और सबके प्राइस लगे हुए हैं, ये चीजें ऊपर चिमनी वगैरह सब मिल जाएंगी। ये होब है सर, ये 5 वाला होब है, ये 4 वाला होब है, ये आप देख सकते हैं 4 वाला ये है, और सभी के ऊपर मेंशन होंगे, आप हाँ देख सकते हैं। कैप के पूरी फुल फ्लैश रेंज मिल जाएगी सर। ये 3 वाला होब है कैप का, ठीक आप है। देख सकते हैं। ये वंडर सैप का भी हमारे पास अवेलेबल है, देख लीजिए। पीछे चिमनियां हैं सेंसर वाली, नॉर्मल सब सारी रेंज मिल जाएगी चिमनिया की। चिमनी आपको 5,500 की मिल जाएगी, कैप की चिमनी। ठीक है। कहीं दुनिया में नहीं मिलती। कितने की सर दोबारा? 5,500 की स्टार्टिंग प्राइस है हमारे पास कैप की। हाँ जी, ये देख लीजिए। आपको आरओ मिल जाएगा हमारे पास 11,000 से स्टार्ट है। ठीक है। आरओ यूवी मिल जाएगा आपको 7,500 रुपए का यूवी। ठीक है। यूवी और आरओ के बीच में वो बता देता हूँ, जहां मीठा पानी आता है ना वहां आरओ नहीं लगाना चाहिए। आरओ अपनी बॉडी के मिनरल खत्म करता है। अगर आपके पास ऑलरेडी फिल्टर वाटर आता है गवर्नमेंट की तरफ से एमसीडी का, तो आप लगाइए वहां यूवी फिल्टर, जिससे बॉडी की हेल्थ बनी जाएगी। नहीं तो अदरवाइज आरओ, अगर आपके पानी घर में आरओ आ रहा है और उसको भी आप फिल्टर कर दोगे, उसमें कुछ बचेगा ही नहीं। टीडीएस अगर 0 हो जाएगा तो आपका मिनरल खत्म। अगर मिनरल खत्म हो गए तो आपको बहुत बीमारियां होने लग जाएंगी। तो बेटर है कि जहां आरओ लगना आरओ, ऐसा हम अपनी मार्जिन के अकॉर्डिंग ये नहीं देखते कि मैंने आरओ में ज्यादा मार्जिन बच रहा है तो आरओ बेचेंगे। हमें यूवी बेच देंगे कस्टमर को, कस्टमर की हेल्थ के लिए बहुत, मतलब उनके बेनिफिट के लिए जो चीज उनको रिकमेंड करते हैं, जो उनको जरूरत है वही रिकमेंड करते हैं। यानी कि आपको गाइड भी करेंगे कि क्या चीज आपके लिए जरूरी है क्या नहीं। बिल्कुल सर। वीडियो को ज्यादा लेंथी ना बनाते हुए, मेरी वीडियो को जो देख रहे हैं हमने सारा सब कुछ दिखा दिया। एक बार आप ओवरव्यू थोड़ा क्विकली और दिखा दीजिए कस्टमर को। एक बार सर अपने जो हमारे होम अप्लायंसेस के कुछ छोटे आइटम है वो और दिखा देते हैं। हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल। देखो कस्टमर को हमारे पास आने के लिए कुछ नहीं, यहाँ पर द्वारका सेक्टर 8 में हमारा गोडाउन है, डी ब्लॉक में, D130 में। ठीक है। हाँ जी, पैसिफिक चेन प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का काम है। देखो हर एक चीज में छोटे से, ये ऑनलाइन अभी बिक्री है 6,500 रुपए की, 5700 रुपए की है। ठीक है। ये आपको 4500 रुपए की बिक्री है, 3700 रुपए की है। ये 3,000 की बिक्री है, 2500 रुपए की दे रहे हैं। मतलब इनमें भी मतलब 2-2-2,500 में भी 500 का डिस्काउंट है। ठीक है। अब ये देख लीजिए कैमरा है CP प्लस का, 1800 रुपए का बिक रहा है ये कैमरा, यहाँ मिलेगा 1500 रुपए का। आप देखिए ये वॉच 10,000 रुपए की है जी, सिर्फ माल यहाँ हमारे पास मिलेगी 1500 रुपए की, ओनली 1500 रुपए। हाँ जी, हाँ जी, 90% तक डिस्काउंट हो गया सर। ऐसी चीजों में कैटल वगैरह मिल जाएंगी। अभी मेरे पास दिवाली के गिफ्ट देने के लिए जो लोग कॉर्पोरेट में गिफ्ट देते हैं, 1000 रुपए का बंडल है मेरे पास, कैटल प्लस आयरन ऐसे गिफ्ट रैप है दिवाली का ऐसे लगा हुआ है। और बिल्कुल आपको यकीन मानो 1000 रुपए की मिल जाएगी। ठीक है, 1000 रुपए में दिवाली के गिफ्ट भी आपको यहाँ से ले सकते हैं। बाकी देखो इस टाइप के मेरे पास ये स्पीकर्स मिल जाएंगे, स्पीकर मिल जाएंगे मार्शल के, Philip 5, JBL के, ये मिल जाएंगे आपको। इको डॉट मिल जाएगा, ठीक है, 3550 रुपए का है मेरे पास। ये मिल जाएगा आपको 7,500 रुपए का कूलिंग कैबिनेट के साथ। ओके, हाँ जी, इसी में मेरे पास सॉरी ऊषा का, ये खैतान का है, ऊषा का भी मिल जाएगा 8,000 का। ओके, ये खैतान का, ऊषा का भी मिल जाएगा। हाँ जी, कूलिंग कैबिनेट वाला ये भी होगा, वो ऊषा का 8,000 का होगा, ये 7,500 का। ठीक है। हाँ जी, इसमें टेबल टॉप वाला चाहिए तो टेबल टॉप वाला 6,500 रुपए का है जी। जैसे ये ऊषा के वाटर कूलर है, जो बड़े इंस्टीट्यूट वगैरह में, स्कूल कॉलेज वगैरह में, या फिर प्याऊ वगैरह में लगाते हैं, वो मिल जाएंगे आपको। डबल वाले मिल जाएंगे, सिंगल वाले 6 टूटी वाले, 10 टूटी वाला, वो भी मिल जाएगा आपको। ऊषा का पूरी रेंज मिल जाएगी आपको वाटर कूलर में। ठीक है। हाँ जी, बाकी आपको देख सकते हैं ये सारे राइस कुकर वगैरह हैं, और ये आरओ हैं ली प्योर के, ये आपको ली प्योर के पूरी रेंज मिल जाएगी आपको। ये देख सकते हैं ली प्योर के, एओ स्मिथ के और यूरेका 4 के भी मिल जाएंगे आपको। देख लीजिए सोनी का PS5 भी मिल जाएगा, ऊपर सबसे ऊपर रखा उधर।
वो सर PS5 गेमिंग कंसोल, जो कि MRP पे बिकता है, हमारे पास मिलेगा 4700 रुपये का, ओ सॉरी 47,000 रुपये का। ठीक है। हाँ जी। गारमेंट्स, स्टीम गारमेंट्स वगैरह वगैरह की आयरन मिल जाएंगी इस टाइप की। देखिए ये गारमेंट्स है स्टीम करने के लिए, ये हैंड वाली मिल जाएगी एक। अगर लटकाने वाली चाहिए तो लटकाने वाली 9वीं तक ही मिल जाएगी वो, हैंग करने वाली। आपको ये आपको डिनर सेट भी मिल जाएंगे हमारे पास। डिनर सेट की भी आपको रेंज मिलने वाली है यहाँ पे। हाँ जी। बजाज के कुकर आपको मिल जाएंगे। हाँ जी। कुकर ये एओ स्मिथ के गीजर है, देख लीजिए, एओ स्मिथ के इंस्टेंट वाला भी मिल जाएगा। इसमें पूरी रेंज मिल जाएगी आपको, 15 लीटर, 10 लीटर, 25 लीटर, और जो कि फ्री इंस्टॉलेशन और पाइप के साथ आता है। वीडियो को ज़्यादा लेंथ नहीं बढ़ाते। देखो अब वीडियो बनाने का मोटिव ये है कि हमने जो हमारे पास प्रोडक्ट थे जो मोस्टली हमने कवर करे हैं, समझदार इंसान के लिए इशारा ही काफ़ी होता है। वो अगर कोई भी प्रोडक्ट हमारे पास 50,000 के बंडल का खरीदेगा तो हम क्रेडिट कार्ड पे भी एक्स्ट्रा डिस्काउंट, मतलब डिस्काउंट के ऊपर डिस्काउंट, वो भी मिलेगा आपको कस्टमर को। और हमारी कोई भी डिलीवरी फ्री नहीं रहती, हम COD ऑर्डर नहीं देते, प्रीपेड ऑर्डर करते हैं। जो भी मेरी इस वीडियो को देख रहा है, डीलर भी अगर मेरे से जो जुड़ना चाहता है, जो हमारे पास अभी 300 प्लस डीलरों का नेटवर्क है, और वो डीलर भी हमारे साथ जुड़ के जो स्टार्टअप करना चाह रहा है उसके लिए तो मोस्ट वेलकम। हमारे साथ जुड़ के वो हम उसको गाइड भी करेंगे। 2-4 घंटे उसके ऊपर बताएंगे उसको सारा प्रॉपर कैसे होता है। एक बार स्टार्टअप करेगा तो 70-80% मटेरियल तो उसको ऑल ओवर इंडिया में जहां भी वो लोकेटेड होगा वहीं से मिलना शुरू हो जाएगा उसको। ठीक है, रीजनेबल प्राइस में देंगे। बिल्कुल। कंपनी का नाम एक बार दोबारा बता देता हूँ, पैसिफिक चेन प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का नाम है। मेरा नाम रोहताज सिंह है और D130 में हमारा ये गोडाउन है, D ब्लॉक में 130 नंबर, एयरपोर्ट के बिल्कुल बैक साइड में पड़ता है। मेट्रो स्टेशन यहाँ से द्वारका सेक्टर 8 का वॉकिंग डिस्टेंस पे है। ठीक है जी। तो गाइस आज की वीडियो को हम यहीं पे वाइंड अप करते हैं। आपसे नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात करेंगे। आप हमें कमेंट्स करके जरूर बताइएगा आपको आज की हमारी वीडियो कैसी लगी। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बराबर में बेल आइकन दिया हुआ है, उसे प्रेस कर लेना, जिससे कि आपको आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। सो गाइस थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं ऐसी एक और नई वीडियो के साथ।